बैक डियर स्टूडेंट, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। स्टूडेंट अपना तारुफ करवाएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आयशा है और मैं टाइपिंग स्पीड का कोर्स कर रही हूँ और ये मेरा दूसरा टेस्ट है टोफल का। जी आयशा, आपसे एक सवाल किया जाएगा, कोई सी 3 इनपुट डिवाइसेस के नाम बताएं। कीबोर्ड, माउस और स्कैनर। वेरी गुड, लिखना स्टार्ट करें। देखा मेरी बात अभी सही भी करता था, मैंने सही करना था। देख लो भाई फिर अभी ऐसा सही है ना मेरा? अभी अभी रेडी है। ये किसने लिखा है? मैं अभी आएगा। मैं भाई को जाके सॉरी मैं आपको जाके दिखाऊं। 48 जी, आपकी स्पीड 40 से ऊपर है, इसलिए 25 में से 20 नंबर बन रहे हैं। वेरी गुड।